इधर भी लाइट मार के कीबोर्ड यानी कि यूएसबी चल गई, मतलब कीबोर्ड चल गया ना, टैब स्लो कौन ऑफ हो लग गया, मतलब टैब का मतलब डिस्प्ले भी आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंस्पाई इन्फो। अभी एक लैपटॉप है जो हमारे पास डेल का 5110 मॉडल है, उसकी यूएसबी पोर्ट्स जो हैं वो नहीं चल रही, तो यूएसबी पोर्ट को हमने रिपेयर करना है। तो वीडियो में मैं पहले भी बनाई है, उसके ऊपर अक्सर ये रहता है कि बैकग्राउंड म्यूज़िक जो है, बैकग्राउंड वॉइस जैसे मैं बोल रहा हूँ अभी, वो मैंने ख़त्म कर देता हूँ। उसके रीज़न ये है कि ये जो हम काम करते हैं मार्केट में बैठ के कर रहे होते हैं, और साथ हमारे जो है म्यूज़िक स्टूडियो है एक, उसका काफ़ी ज़्यादा जो है ना वॉल्यूम हमारी जो है लैब में आ रहा होता है, तो इसलिए हम बैकग्राउंड जो म्यूज़िक है वो ख़त्म कर देते हैं, अपनी वॉइस जो ख़त्म कर देते हैं। कोई भी जो है वाईटी पे ऊपर जो म्यूज़िक फ्री है, कॉपीराइट क्लेम, वो हम लगा देते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर भी आपको कुछ वॉइस भी मिलेगी, और कुछ ये गया है कि दूसरा यूएसबी पोर्ट्स जो है वो रिपेयर करनी है। तो वीडियो में आप बने रहिएगा। चैनल पे जो न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन ये आपको बर वक्त मिलता रहे। यूएसबी पोर्ट्स लैपटॉप की जो वर्किंग नहीं कर रही, उनको रिपेयर करना है। इसके वीडियो में हम यूएसबी जो है सिंक डाटा कॉइल जो होती हैं, जो वैसे तो यूएसबी का जो करंट है वो 5 वोल्ट होता है, वो तो आ रहा है, लेकिन जो सिंक डाटा कॉइल है ना, वो हमने चेंज करनी है, रिप्लेस करनी है। तो वीडियो में आप बने रहिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। यूएसबी नहीं चल रही, ये वाली नहीं चल रही, एक दोनों नहीं चल रही, 3 ये वाली नहीं चल रही, एक चल रही है इसकी यूएसबी। डायग्नोस्ट हमने ये किया कि इसकी जो ये कॉइल है ना इसकी, ये ख़राब हुई है। अब ये चेंज होगी तो फिर आगे चेक करते हैं। 5 वोल्ट इसको आ रहे हैं, लेकिन ये डाटा की कहने की कॉइल होती है। सही, सिंक डाटा कॉइल ए वाली लानी है, ठीक है। दोनों में हीटर दूसरे अच्छे पास नजर आएगा क्या? ये चीज है ताजी अभी भी चाहिए। सही हो गया। चलो वीडियो तेरे को बनवा रहे हैं। गरम है।
ठीक है इधर भी लाइट मार के कीबोर्ड यानी कि यूएसबी चल गई मतलब कीबोर्ड USB चल गई। गया ना टैब चलो कौन ऑफ हो लग गया मतलब सही। टैब का मतलब डिस्प्ले भी आ रहे हैं ठीक हो मैं USB कनेक्टेड शो है शो हो गई है दो चल गई हैं। कौन सी आईडी पे? हमें क्या ना अच्छा लेकिन वो शर्त है ये सब्सक्राइब करना है